सभी स्वागत आपका फिर से एक न्यू वीडियो में। तो आज अपनी जीप को लेकर जाएंगे शहर, इसके टायर चेंज कराएंगे भाई। अपने गैरेज पे लेकर चलेंगे, साथ में बिठा लिए सरदार जी को। सरदार जी के गैरेज पर जीप के टायर चेंज करवाएंगे। इनके टायरों में दिक्कत आ गई भाई, इसलिए ट्रैक्टर पर लोडिंग कर लेकर जाएंगे। तो लोड कर ली जीप पे, अब चलते हैं गैरेज पे। गैरेज पर जाकर टायर चेंज कराएंगे जीप के। चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक। नहीं चलूँगा, मेरी तबीयत नहीं है। ठीक ठीक ठीक, अभी चलना नहीं, बोलना। ओके। अपने घोड़े की तबीयत ठीक नहीं है भाई, इसलिए धीरे धीरे चल रहा है। नहीं 100 की स्पीड से भागता है ये अपना 811। पहुँच गए भाई शहर, अब चलते हैं गैरेज पर। जीप के टायर चेंज कराने हैं। हो रहा भाई अपना गैरेज। मिलते हैं भाई अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। कमेंट करके जरूर बताना कैसी लगी वीडियो। अगली वीडियो में दिखाएंगे इसके टायर।